Hello, my dear students. Good morning to all. In previous class, we have studied that fill in the blanks true from exercise, multiple choice question, true or false, and fill in the blanks. Isn't it? C, up to C we have completed. Now D, match the following. What it is given? Match the following. Column, two columns were given. Column first and column second. Here given, in column first, here written questions 2.68 plus 3.295, second 7.46 minus 1.0. 42, third 0.023 into 100, 14.7 divided by 100, and last one 0.72 multiplied by into 0.8. Understood? So how many examples? 5 examples are given, and on the second column A, B, C, D, E, F, in total 6 given. One option is extra. First A 6.418, B 0.147, C 0.576, D option given here 5.975, and E 2.03, and F 2.3. Means total here 5 and here given 6. In these are the answer. We have to find the answer. One extra. Okay. Now we will find here everywhere here plus, minus, multiply, and divide, and here again multiply. Means plus also we have to do, we have to find the answer. Directly not getting, we have to do addition, subtraction, multiplication, division. All four operations are given. Plus, minus, multiplied and divide. Okay. So, one by one we will find the answer. But without rough we will not get directly. So, 2.68 plus 3.295. So, write first this one. We will solve that one. 2.68 plus 3.295. 2.68 plus 3.295. So what? Here look at before point, how many numbers are before how many number decimal point is there? 2. Before 2 number decimal point is there. And here before 3 number decimal point is there. So any upper 2 number should point hai, or upper 3 number should point. Hai. So like hai, unlike hai, ye number dekhna hai hame. Sabse pahle we have to find that one. These are अनलाइक. क्यों अनलाइक है? क्योंकि पॉइंट के बाद दो नंबर है और यहाँ पर पॉइंट के बाद तीन नंबर है. तो इसको लाइक करना है. लाइक करने के लिए क्या डालना पड़ता है? यहाँ पर क्या पुट करना पड़ता है हमें? जीरो. सो एट फर्स्ट मेक लाइक 2.680 प्लस 3.295. वी कैन मेक लाइक बाय सिंपली पुटिंग व्हाट? इफ टू नंबर्स आर अनलाइक वी कैन मेक इट लाइक बाय सिंपली पुटिंग देयर व्हाट? जीरो. तो पॉइंट के बाद तीन नंबर हो गए. यहाँ पर भी पॉइंट के बाद तीन नंबर. अब ये हो गए क्या? लाइक. अब इन दोनों का क्या करना है हमें? प्लस 2.680 प्लस 3.295. नाउ डू एडिशन. नाउ लुक दैट 0 प्लस 5 हाउ मच? 0 प्लस 5 5. 8 प्लस 9, 8 में 9 मिला 17. 8 प्लस 9 17 कैरी 1. नाउ 1 प्लस 6 7 एंड 7 प्लस 2 9. डेसिमल पॉइंट 2 प्लस 3 5. 5.975. विच ऑप्शन? नाउ लुक दैट ABCD 5.975. got. Now we have to match this one, this number and this 5.97. इसका answer ये है, यानी plus करने के बाद. इसका मतलब in this way we can do, or otherwise we can write here option also D like that. So remaining example in this way we have to do same. Now second example 7.46 minus 1.042 given here. Okay. 7.46 minus 1.042. Like or unlike? Now look back. Which number is greater here? 7 and 1. Compare that. 7 is greater than 1. That's why this number is given. Okay. Now, point ke pahle, yani point ke baad do number hai yaha aur yaha par point ke baad 3 number hai. Like hai ya unlike hai? Unlike hai. Phir se. Phir se abhi hame like karna hai. To yaha par kya put karna padega? 0. 7.460. Because after point, 3 numbers are there. एंड हियर बिफोर यानी यहाँ पर पॉइंट के बाद तीन नंबर है और यहाँ पर पॉइंट के बाद दो नंबर थे तो हमें तीन चाहिए तो एक जीरो बढ़ा देने को उसमें माइनस 1.042. अंडरस्टूड दिस वन? नाउ डू माइनस. नाउ लाइक हो गया अभी. अब लाइक होने के बाद इसका क्या करना है हमें? माइनस 7.460 माइनस 1.042. अब करना है इसका माइनस. अब देखो कैन वी सब्सट्रैक्ट टू फ्रॉम जीरो? नॉट नॉट पॉसिबल. जीरो छोटा है, टू बड़ा है. तो इसको बड़ा करने के लिए जीरो कैंसिल करो और जीरो लिखो. बोरो वन फ्रॉम दिस नंबर.
सो इट विल बिकम 10। अब यहां से 1 दे दिया हमने, तो 6 के पहले क्या आता है वो नंबर लिखना है। हाँ, 6 के पहले क्या आता है वो नंबर तुमको लिखना है, 6 नहीं रहेगा वहां पर। नाउ 10 माइनस 2, नाउ 10 माइनस 2 व्हाट 8, ओके। नाउ 5 माइनस 4 1, नाउ 4 माइनस 0 क्या होता है इसका आंसर 4। कोई भी नंबर में से अगर 0 माइनस करने से आंसर क्या आता है हमें वही नंबर मिलेगा, 4 माइनस 0 इक्वल टू 4 डेसिमल पॉइंट। नाउ 7 माइनस 1 6, सो योर आंसर विल बी 6.418। नाउ विच ऑप्शन लुक दैट ऑप्शन नंबर मीन्स विच ए बी सी डी ई और ई विच वन ऑप्शन नॉट गिवन मीन्स ए बी सी डी दिस आर द गिवन, सो ए 6.418 वी गॉट दैट वन। सो दिस 7.46 माइनस 1.042 इक्वल टू 6.418, सो मैच दिस वन। सो अंडरस्टूड दिस वन, दिस द आंसर, यानी इसका आंसर ओ वाला है, उधर वाला नंबर। ओके अंडरस्टूड दिस टू टू हाउ टू, यहां पर प्लस करना था लाइक करके और यहां पर लाइक कर माइनस करना था। एट फर्स्ट यू नोट डाउन दिस वन, दिस रफ ऑल्सो नोट डाउन। नाउ थर्ड लुक दैट वी हैव टू फाइंड दिस आंसर 0.023 इंटू 100। नाउ लुक दैट 0.023 इंटू व्हाट 100, जस्ट यू हैव टू मल्टीप्लाई नंबर 23, पॉइंट और जीरो को छोड़ दो, सिर्फ नंबर नंबर का मल्टीप्लीकेशन करो। 23 ठीक है, अभी 23 हो गया, अभी कितने जीरो यहां पर 100 पे, 2 जीरो 1 2, ओके अंडरस्टूड दिस वन। नाउ हाउ मेनी नंबर बिफोर पॉइंट लुक दैट 1 2 3, सो 2.300 एंड 2.300 इक्वल टू वी कैन से दैट वन 2.3 आल्सो 2.3, ऐसा भी होता कि ये लाइक है क्योंकि यहां पर अगर जितने जाए हम उतने जीरो बढ़ा भी सकते हैं इसमें, यानी 2.3 इक्वल टू 2.300 इक्वल टू 2.3 आल्सो वी कैन से दैट वन, ये एक है। या फिर दूसरी मेथड है इसके, यहां पर कितने नंबर के पहले पॉइंट है 1 2 3, तो यहां पर हम 3 लिखने का। अब 100 में कितने जीरो है 2, तो ये 2 है ना, 1 2 0 है, इसलिए माइनस 2 करने का। नाउ 3 माइनस 2 क्या आता 1, तो फिर ये नंबर लिखने का, सिर्फ नंबर लिखने का 0 23 1 23, ओके वो 23 लिख डाले इसमें। अभी यहां पर आया हमें 1, तो एक नंबर जोड़कर पॉइंट, यानी क्या आता वैसा भी 2.3 आता। या फिर तो दूसरी मेथड और है, उसका मल्टीप्लीकेशन भी कर सकते 0.023 इंटू 100, इससे भी आता है, वो थोड़ा लेंथी है, 0 इंटू 3 0 जाएगा 1 2 3 4, 4 0 1 2 3 4, फिर ये नंबर मल्टीप्लाई करने पहले 0, फिर भी 1 2 0 इंटू 3 0 0 0 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 0। नाउ अभी यहां ये नंबर मल्टीप्लाई करने पहले 2 0 डालना पड़ेगा, अब 1 इंटू 3 3, 1 इंटू 2 2, 1 इंटू 0 0 एंड 1 इंटू 0 0। नाउ डू एडिशन सब कुछ, 0 प्लस 0 0, यहां पर भी 0 ठीक है, 0 प्लस 3 3, 0 प्लस 2 2 0 0। अब कितने नंबर के पहले डेसिमल पॉइंट है 1 2 3 1 2 3, यानी ये 2 0 कोई वैल्यू नहीं रहेगा, यानी 2.300 ही आएगा उसमें, 2.300 मतलब यानी ये इक्वल हो जाता है 2.3, वी कैन से दैट वन, क्योंकि ये और ये इक्वल है, यानी यहां 2 0 डाल तो ये इक्वल हो जाती थी, ये तो ऐसा भी इंटू कर दिए, लेंथी है थोड़ा वो डायरेक्ट है, ये वाला डायरेक्ट है। या फिर दूसरे मेथड मैंने बताया कितने नंबर के डेसिमल, कितने नंबर के पहले पॉइंट है 1 2 3, सो 3 3 लिखने का, यहां 100 में 2 0 इसलिए माइनस 2 करने का, 3 माइनस 2 1, फिर 23 सिर्फ नंबर लिखने का, 23 1 23 हो गया, 23 हो गया। अभी एक नंबर या 1 है इसलिए एक नंबर छोड़कर पॉइंट 2.3 है, जो विषय आपको जैसा इजी लगता है वैसा कर सकते इसमें। तो क्या हो गया इसमें 2.300 आया था यहां पर हमें, यानी इक्वल टू 2.3, 0.023 मल्टीप्लाइड बाय 100 इक्वल टू 2.3, इसका आंसर क्या रहेगा फिर 2.3, यानी यप 2.3 इसका आंसर है, ठीक है यप वाला ये नहीं है, यप है 0.023 इंटू 100 इक्वल टू 2.3 वी गॉट। नाउ नेक्स्ट नंबर दिस इज व्हाट थर्ड ओवर, नाउ फोर, ओके डिवाइड, इट इज गिवन डिवाइड, फोर्थ वन 14.7 डिवाइड बाय 100 ठीक है। अभी अब देखो यहां पर रफ में कर सकते हैं, अब यहां पर ये देखो यहां एक नंबर के पहले पॉइंट है ठीक है, एक 1 लिखने का, क्यों, क्योंकि 1 लिख के प्लस, इसमें प्लस करना है डिवाइड में,
अब 100 में कितने जीरोज है, टू जीरोज है, तो टू लिख देगा। नाउ 1 + 2 = 3, 1 + 2 = कितना होता है 3। अभी 147 को भूल जाओ और जीरो भी, वन न सिर्फ नंबर और नंबर का मल्टीप्लीकेशन कर देगा। 147 × 1 ये आता है, ठीक है, हो गया उसका इंटू। अभी कितने नंबर छोड़कर पॉइंट, यहाँ पर कितना आया 3 आया, 1 2 3, 3 नंबर छोड़कर पॉइंट, डेसिमल पॉइंट 0.147, ये है उसका बी का। या फिर अभी वैसा भी नहीं करना है तो फिर उसमें डिवाइड भी कर सकते हैं, 14.7 डिवाइड बाय व्हाट 100, 100 वन जार 100, फिर अभी यहाँ 7 - 0 7, 4 - 0 4, 1 - 1 0, अभी यहाँ नहीं हो रहा तो यहाँ पर क्या देना पड़ेगा हमें पॉइंट और यहाँ जीरो लेना है, 100 4 जार 400, 0 7 0, अभी एक जीरो बढ़ा, फिर 100 7 जार 700, 1 पॉइंट, अभी यहाँ पर आया हमारा क्वेश्चन 1.47 और यहाँ पर एक पॉइंट था पहले, है ना, ये दो नंबर के पहले पॉइंट आया और ये एक, यानी 2 + 1 3, 2 + 1 कितना हो गया 3, यानी 3 नंबर छोड़कर हमें पॉइंट देना पड़ेगा, 1 4 7 1 2 3, लीव 3 नंबर एंड पुट पॉइंट, यानी 0.147 वही आता है आंसर, उसमें डायरेक्टली भी कर सकते या फिर डिवाइड भी कर सकते हम उसको, आंसर मिलेगा आपको सेम, सो 0.147। सो 14.7 डिवाइड बाय 100 इक्वल टू 0. Which option means which A B C D E or F B? What we are getting there? B is the correct answer. B one. Now last one. 0.72 × 0.8. 0.72. This one is fifth one. 0.. What it is given? 0.72 मल्टीप्लाइड बाय 0.8, इसका मल्टीप्लीकेशन करना है, 0.72 × 0.8 मल्टीप्लीकेशन करो, 8 × 2 = 16 का क्या लिख सकते हैं हम 6, ठीक है, 8 × 2 = 16 कैरी 1, 8 × 7 = 56 + 1 = 57 का 7 कैरी आया 5, ठीक है, फिर 8 × 0 = 0, 0 + 5, 0 में 5 मिला 5 आएगा, अभी पॉइंट वगैरह नहीं देंगे, बाद में हम डालेंगे, ठीक है, 5 आया, 8 × 2 = 16 कैरी 1, 8 × 7 = 56, 56 + 1 = 57 कैरी 5, 8 × 0 = 0, 0 + 5 = 5, अब ये नंबर मल्टीप्लाई करने के पहले क्या डालना है हमें, क्या पुट करना है यहाँ 0, नाउ 0 × 2 = 0, 0 × 7 = 0, 0 × 0 = 0, नाउ डू एडिशन ऑफ दिस नंबर, 6 + 0 = 6, 7 + 0 = 7, 5 + 0 = 5, and here 0. अभी यहाँ पर पहले वाले नंबर में कितने नंबर के पहले पॉइंट था, 2 नंबर पहले, और सेकंड वाले इसमें 1 नंबर, यानी 1 2 3, 3 नंबर पहले, 3 नंबर छोड़कर हमें राइट से क्या देना है वहां पर, 3 नंबर छोड़कर पॉइंट, कैसा समझ में आएगा, यहाँ पर 2 नंबर के पहले पॉइंट है और यहाँ पर 1 नंबर के पहले, यानी 1 2 3, 1 2 3, लिव 3 नंबर फ्रॉम राइट साइड एंड पुट पॉइंट, सो 0.576, सो विच ऑप्शन दिस वन, 0.72 × 0.8 = 0.576, सो सी ए बी सी विच इज द करेक्ट आंसर सी, सो इन दिस वे वी हैव टू सॉल्व द गिवन एग्जांपल, डायरेक्ट नहीं आते उसके सबके रफ करो आ जाएगा उसमें आंसर, सो नोट डाउन दिस वन। नाउ लास्ट क्वेश्चन लुक दैट वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन, एट फर्स्ट वी विल रीड द क्वेश्चन, आफ्टर ऑल afterward I will explain the meaning of that. Okay, what it is given, during rainy season a river is flowing at a level of 123.56 meter, the danger level is 125 meter. Mr. Kumar is an officer in flood department. He has been given the duty to keep an eye on the water level, to keep an eye on the water level and issue a warning if level crosses 125 meter. He is keeping a strict watch on the level. ठीक है, अभी यहाँ पर 2 क्वेश्चन पूछे है, हाउ फार बिलो द डेंजर मार्क इज द रिवर फ्लोइंग, क्वेश्चन मार्क, सेकंड, इफ द प्रेजेंट लेवल इज 126.02 meter, देन हाउ बिलो ऑब्लिक अबाउ द डेंजर मार्क इज द रिवर फ्लोइंग, 2 क्वेश्चन आस्क। नाउ
अभी मैं बता रहा हूँ, ड्यूरिंग रेनी सीजन, रेनी मतलब बरसात के दिनों में, कौन सा फोर सीजन आर देयर, रेनी सीजन, समर सीजन, विंटर सीजन, स्प्रिंग सीजन, ओके लाइक दैट। ड्यूरिंग रेनी सीजन ए रिवर यानी एक नदी, रिवर का मतलब नदी, ए रिवर इज फ्लोइंग, फ्लोइंग यानी नदी क्या होता है बहना, यानी फ्लो होता है, ऐसा फ्लो होता है ना, पानी पानी जाता है एक जगह से दूसरे जगह पर। ड्यूरिंग रेनी सीजन ए रिवर इज फ्लोइंग एट ए लेवल ऑफ 123.56 मीटर, बरसात के दिनों में एक नदी बह रही थी, ठीक है, यानी ज्यादा कंटिन्यूस बारिश होने से उस कभी कभी बाढ़ भी आ जाता है, बाढ़ आता है ना कंटिन्यूस बारिश होने से, कभी उसमें फ्लड आता है। द डेंजर लेवल इज, ज्यादा पूरा नदी भर गया पुलिया वगैरह जैसा अष्टी में हम देखते हैं, अगर पुलिया तक पानी आ गया उस पुलिया के ऊपर भी, तो फिर वो डेंजर लेवल क्रॉस करता है, उसका हर रिवर का डेंजर लेवल होता है उसमें। द डेंजर लेवल इज 125 मीटर, अगर 125 मीटर के ऊपर पानी जा रहा है तो वहां उस ब्रिज से हम जाना आना नहीं कर सकते, क्योंकि अगर जाना आना करेंगे तो उसमें चांसेस है कुछ हो जाने का, इसलिए वो डेंजर लेवल है। अगर इसके नीचे पानी है तो हम आना जाना कर रहे तो चल जाएगा, लेकिन डेंजर लेवल तक के पानी आ गया और उस पर हम कुछ कोशिश करेंगे जाने के तो प्रॉब्लम हो जाएगा उसमें, नहीं जमेगा उसमें। अभी देखो, मिस्टर कुमार इज एन ऑफिसर, ये कौन है मिस्टर कुमार, ये व्यक्ति है उसका, वो ऑफिसर है किसमें, इन फ्लड डिपार्टमेंट, फ्लड मतलब बाढ़ की स्थिति, अगर ज्यादा रिवर में पानी आ रहा तो वो उसमें फ्लड डिपार्टमेंट में मिस्टर कुमार ऑफिसर है, यानी ठीक है। ही हैज बीन गिवन द ड्यूटी टू कीप एन आई, उन्हें ड्यूटी, उनकी ड्यूटी ज्यादा बढ़ जाती है उस समय, अगर बाढ़ आने से ऑफिसर लोग जो काम करते हैं वहां पर लोग फ्लड डिपार्टमेंट में, उनकी ड्यूटी ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि उनके वजह से हम सेफ रहते, अगर वही ड्यूटी नहीं करेंगे बराबर तो फिर दिक्कत आ जाएगी ना, इसलिए। ही हैज बीन गिवन द ड्यूटी टू कीप एन आई ऑन द वाटर लेवल, क्या ड्यूटी लगाया था, देखो यानी बारिश के दिन चालू है उसमें, ज्यादा अगर बारिश ये डेंजर लेवल तक के ऊपर बह रहा है बारिश पानी, तो उसके हम देखते रहना है हमें, उनको ड्यूटी लगाया गया था उस मिस्टर कुमार की, ठीक है। एंड इश्यू ए वार्निंग, और उनको वार्निंग भी दिया गया था, इफ लेवल क्रॉसेस 125 मीटर, अगर 125 मीटर के ऊपर पानी फ्लो हो रहा तो फिर उनको यानी उनको बताना है लोगों को, यानी अभी पूरा बारिश के वजह से पूरी नदी भर गई, अब आना जाना करना मुश्किल है। ही इज कीपिंग ए स्ट्रिक्ट वॉच ऑन द लेवल, अब वो क्या कर रहा है ऑफिसर मिस्टर कुमार, वो देखते रहेगा उसमें, यानी ये 125 मीटर तक पानी आया या नहीं, ही इज कीपिंग ए स्ट्रिक्ट वॉच, यानी ज्यादातर लेवल देखते रहेंगे, उनकी वो ड्यूटी लगाया गया था, और वो मिस्टर कुमार फॉलो भी कर रहा था, जो काम दिया गया है वो ठीक ढंग से कर भी रहा था। अब यहाँ दो क्वेश्चन पूछे है, हाउ फार बिलो, हाउ फार मतलब कितने, बिलो मतलब नीचे, बिलो का मतलब क्या होता है नीचे, फार मतलब दूरी, द डेंजर मार्क, डेंजर मार्क क्या है हमारा, कितना है डेंजर मार्क 125, इज द रिवर फ्लोइंग, 125 के नीचे कितनी वो नदी बह रही थी, तो यानी उसका कितना लेवल देखे था, ड्यूरिंग रेनी सीजन रिवर इज फ्लोइंग एट ए लेवल ऑफ 123.56, यानी ये लेवल पर वो फ्लो हो रही थी नदी, और डेंजर लेवल कितना है 125। अभी आप पूछा है हाउ फार बिलो, बिलो यानी क्या नीचे, इसलिए डेंजर लेवल से, ये अभी डेंजर लेवल है, डेंजर लेवल से ये वाला जो रिवर फ्लो हो रहा है वो क्या करना होगा हमें, प्लस या माइनस या बिलो है, बिलो है इसलिए क्या करना है माइनस 125 मीटर, डेंजर लेवल माइनस 123.56, तो इसका एक आंसर आ जाएगा, ठीक है। और बी में क्या पूछा है, इफ द प्रेजेंट लेवल यानी आज की स्थिति में रिवर का पानी क्या होता है, बढ़ता है, कभी कंटिन्यूस बारिश आए तो बढ़ेगा पानी, या फिर कम भी हो सकता, जब डैम का पानी वगैरह छोड़ते हैं तो नदी का नदी में जो पानी होता है उसमें और ज्यादा बढ़ जाता है पानी। इफ द प्रेजेंट लेवल, अगर आज की स्थिति में अगर 126.02 मीटर पानी है तो फिर देन हाउ, बिलो या फिर अबव, नीचे बहेगा पानी या फिर अबव बहेगा, अबव यानी ऊपर बहेगा। अभी इसमें कितना डेंजर लेवल कितना था 125, अभी यहाँ पर ये क्वेश्चन सेकंड के हिसाब से यहाँ कितना दिया है 126, अब 126.02 मीटर ये क्या होगा, ये नंबर बड़ा है या छोटा है इससे डेंजर लेवल से, तो ये नंबर बड़ा है, वन कंपेयर है 1, 1, 2, 2 आल्सो से 5, 6, अब 6 क्या हो गया बड़ा हो गया, इसका मतलब 126.02 मीटर
ये लेवल बड़ा है, कौन से लेवल से? 125 मीटर से, यानी डेंजर लेवल से। देन हाउ फार, बिलो बहेंगे ये नदी या फिर अबव, नीचे बहेंगे या फिर ऊपर बहेंगे, तो उसमें आंसर क्या आएगा फिर उस समय? अबव, क्या आएगा वहां पर? अबव, इट विल फ्लो अबव, अबव द डेंजर मार्क इज द रिवर फ्लोइंग। ठीक है, इफ द प्रेजेंट लेवल इज 126.0 देन हाउ, यानी कितना, वो भी पूछा है। फिर डेंजर लेवल में से अब ये वाला अबव कितना है, 100, ये देखे था 126.02 मीटर, इसमें से जो डेंजर लेवल है वो क्या करना होगा, 125 मीटर माइनस, वो क्या करना पड़ेगा, माइनस इसमें से। तो फर्स्ट क्वेश्चन में 125 में से 123.56 माइनस करना है, और सेकंड क्वेश्चन में अबव है इसलिए डेंजर लेवल से ऊपर पानी बह रहा है, इसलिए 126.02 में से डेंजर लेवल का जो लेवल दिया है 125 वो मीटर माइनस करना होगा। सो अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन, सो एट फर्स्ट यू नोट डाउन दिस क्वेश्चन। नाउ फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इट इज गिवन, व्हाट इट इज आस्क, हाउ फार बिलो द डेंजर मार्क ऑफ द रिवर इज फ्लोइंग, दैट आस्क। नाउ व्हाट इट इज गिवन इन द क्वेश्चन, लेवल ऑफ ए रिवर, सबसे पहले क्या दिया था, 123.56 मीटर क्या था, लेवल ऑफ ए रिवर फ्लोइंग ड्यूरिंग ए रेनी सीजन, लेवल ऑफ ए रिवर ड्यूरिंग ए रेनी सीजन इक्वल टू 123.56 मीटर गिवन। ओके, नाउ डेंजर लेवल ऑफ ए रिवर क्या था, डेंजर लेवल लेवल रिवर का, नदी का कितना था, यानी 125, इसके ऊपर पानी नहीं जाना चाहिए था, ये भी दिया है। अब क्या फाइंड करना है क्वेश्चन नंबर ए में, हाउ फार का मतलब क्या, दूरी, हाउ फार बिलो, बिलो यानी नीचे, द डेंजर मार्क ऑफ द रिवर फ्लोइंग, डेंजर मार्क से कितने नीचे वो पानी बह रहा था, नदी का फ्लो हो रहा था, वो फाइंड करना है हमें। ठीक है, फिर फार बिलो द डेंजर मार्क ऑफ द रिवर फ्लोइंग इक्वल टू, व्हाट इज द डेंजर मार्क ऑफ द रिवर, 125 मीटर, सो राइट 125 मीटर, और ये रिवर फ्लो हो रहा है, क्या करना पड़ेगा, प्लस है माइनस, अभी बिलो है, बिलो का मतलब क्या होता है, नीचे, इसलिए ये वाला नंबर जो प्रेजेंट इसमें कंडीशन में जो पानी था रिवर का फ्लो हो रहा था वो क्या करना होगा, माइनस, क्या करना होगा, माइनस, क्योंकि आप पूछा है हाउ फार बिलो द डेंजर मार्क, डेंजर मार्क है 125 मीटर और बिलो है इसलिए क्या आएगा यहाँ, माइनस, अबव रहने से प्लस आता है। ठीक है, बिलो इज गिवन, दैट्स व्हाई वी हैव टू डू माइनस व्हाट, 123.56, अंडरस्टूड। अभी देखो ये, अभी इसको सॉल्व कर, माइनस करना है, लाइक है या अनलाइक है, अब ये नंबर 125 मीटर पॉइंट में नहीं है, डेसिमल पॉइंट में नहीं है, लेकिन आगे वाला नंबर दिया है 123.56 मीटर, देखे है पॉइंट में, डेसिमल में, तो यहां पर अभी डेसिमल कैसे लाएंगे, तो यहां पर यानी पॉइंट के बाद दो नंबर है, इसको लाइक कर रहा हूं, अनलाइक है ये 125 मीटर माइनस 123.56 मीटर, इट इज अनलाइक, सो मेक इट लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल, यानी 125 जैसा है वैसा, पॉइंट के बाद दो नंबर है, इसलिए यहां पर पॉइंट देके दो जीरो डाल देने का, पुट करने का, जीरो दो जीरो, क्यों दो जीरो, क्योंकि पॉइंट के बाद दो नंबर है, इसलिए मीटर माइनस 123.56 मीटर, नाउ बोथ द नंबर बिकम्स लाइक, अभी पॉइंट के बाद दो नंबर इधर इधर भी, ये नंबर भी पॉइंट के बाद दो नंबर ऑलरेडी देखे था, अब लाइक हो गए, अब क्या करना है हमें इसका, माइनस 125.00 माइनस मीटर, चाहिए तो मीटर भी लिख सकते, माइनस 123, ठीक है 123.56 मीटर, 56 मीटर, ओके समझ में आया, अब करना है इसका माइनस, हमें कैन वी सब्सट्रैक्ट 6 फ्रॉम 0, नॉट पॉसिबल, इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज 6 इज ग्रेटर एंड 0 इज स्मॉलर, सो कट 0, राइट 0 हैज इट इज, राइट 0 हैज इट इज, बोरो 1 फ्रॉम हियर, अब 0 है इसलिए यहां पर क्या रहेगा, 9, ये बात ध्यान में रखना चाहिए, मेनी स्टूडेंट्स वेयर टेकिंग 10 ओनली, नो बिकॉज यहाँ 0 है इसलिए यहाँ 9 लेना है, और 0 के पहले कौन सा नंबर है, जो भी नंबर रहेगा उसको कट करके वहां पर क्या लिखेंगे, उसके पहले वाला नंबर, 5 के पहले कौन सा था, 4, समझ में, ये दो नंबर काटना है बराबर से, नाउ डू माइनस, 10 माइनस 6 कितना होगा, 4, ठीक है, 9 माइनस 5 ऑल्सो 4, नाउ डेसिमल पॉइंट, नाउ 4 माइनस 3 हाउ मच, 1, 2 माइनस 2 0 एंड 1 माइनस 1 ऑल्सो 0, 0.44 मीटर, अब 0 को वैल्यू नहीं होता है, यानी 1.44 मीटर, तो इसका आंसर आएगा 1.44 मीटर।
अब क्वेश्चन क्वेश्चन में क्या पूछा था, हाउ फार बिलो द डेंजर मार्क द रिवर फ्लोइंग, हेंस हेंस 1.44 मीटर बिलो द डेंजर मार्क द रिवर इज फ्लोइंग, हेंस 1.44 मीटर बिलो द डेंजर मार्क द रिवर फ्लोइंग। फ्लो मतलब क्या होता है, नदी का पानी एक जगह पर रुका रहता है क्या, फ्लो होते रहता है पानी बहते रहता है ना, बहना उसका बोल, समझ में आया। सो अंडरस्टूड दिस फर्स्ट, इन द सेम वे वी हैव टू डू सेकंड आल्सो, सो आई रिक्वेस्ट यू राइट डाउन दिस वन। नाउ बी क्वेश्चन, ए ओवर अवर अवर ए ओवर नाउ बी, व्हाट इट इज आस्क, इफ द प्रेजेंट लेवल इज 126.02 मीटर देन हाउ मच बिलो और अबव ऑब्लिक वन स्लैंटिंग लाइन इज गिवन अबव द डेंजर मार्क इज द रिवर फ्लोइंग। अभी क्या दिया है इसमें, प्रेजेंट लेवल ऑफ ए रिवर ये देखे था क्वेश्चन में बी में, 126.02 मीटर की वन क्वेश्चन में है ये। अभी डेंजर लेवल ऑफ ए रिवर कितना था, 125 मीटर। अब यहां से कंपेयर करो तो पता लग जाता हमें 126.02 मीटर बड़ा है या 125 मीटर बड़ा है, तो ये नंबर बड़ा है, 1 कॉमन, 2 आल्सो कॉमन, 6 5, नाउ 6 इज ग्रेटर देन 5 बराबर है, तो 126.02 मीटर बड़ा रहेगा, ग्रेटर रहेगा 125 मीटर से। तो अभी पानी 125 के ऊपर बह रहा ना, 126 है यानी डेंजर लेवल के ऊपर पानी जा रहा है अभी, ठीक है। हियर हमने कंपेयर किया 126.02 मीटर इज ग्रेटर देन 125, हेंस अबव द, अभी बिलो कैसे आएगा, अबव उसके ऊपर डेंजर लेवल के ऊपर से पानी जा रहा है, इसलिए अबव द डेंजर मार्क ए रिवर इज फ्लोइंग बाय, यानी कितना ऊपर पानी डेंजर लेवल से कितना ऊपर पानी बह रहा था वो फाइंड कर रहा है। तो फिर अभी क्या करना होगा, 126.02 मीटर में से ये वाला क्या करना पड़ेगा, ये डेंजर लेवल से ये लेवल बड़ा है, ये लेवल में से ये डेंजर लेवल क्या करना होगा हमें, माइनस 125 मीटर, ये क्या करना है हमें माइनस, समझ में आया। अब लाइक है या अनलाइक है देखो, अभी यहाँ पॉइंट के बाद दो नंबर है, यहाँ पॉइंट नहीं है, तो उसको लाइक करो पहले, 126.02 मीटर माइनस 125.5 के बाद दो नंबर है ना यहाँ पर, ये देखो यहाँ पॉइंट है एक दो, यहाँ पर नहीं था पॉइंट, तो पॉइंट डाल के इसमें दो जीरो बढ़ा सकते हैं। अब लाइक हो गया, अब इन दोनों नंबर का क्या करना है हमें, माइनस, व्हाट वी हैव टू माइनस, सो 126.02 मीटर माइनस 125.00 मीटर, नाउ डू माइनस, नाउ टू माइनस जीरो टू, जीरो माइनस जीरो जीरो डेसिमल पॉइंट, सिक्स माइनस फाइव वन, टू माइनस टू जीरो, वन माइनस वन जीरो, और ये क्या आएगा मीटर, यानी ये दो जीरो को वैल्यू नहीं रहेगा, यानी 1.02 मीटर, हेंस अबाउट द डेंजर मार्क ए रिवर इज फ्लोइंग बाय 1.02 मीटर, 1.02 मीटर। सो अंडरस्टूड दिस एग्जाम्पल टू एग्जाम्पल, सो इन दिस वे वी हैव कम्प्लीटेड दिस लेसन, दिस लेसन वी हैव कम्प्लीटेड, डेसिमल लेसन वी हैव कम्प्लीटेड, नाउ इन नेक्स्ट पीरियड वी विल डू रिविजन ऑफ दिस लेसन, सो नोट डाउन दिस वन।